हेलो एस के इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और दोस्तों अच्छे रहोगे। घर पे होंगे, घर पे सब अच्छे होंगे दोस्तों। ये एराइज का मेरे पास इन्वर्टर आया है रिपेयर होने के लिए। इसमें जो समस्या है कस्टमर ने कहा है, जैसे इसमें हमारी लाइट आ जाती है। जैसे इन्वर्टर चल रहा है ठीक है, बैकअप मोड में लाइट आती है, पी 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 इस तरह से करने लगता है और दो लाइट ब्लिंक करने लगती हैं। और जबकि इसका फ्यूज़ वगैरह भी ठीक है। जैसे देखिए अभी मेन लाइन वो सॉरी बैकअप इसका कनेक्ट है, मतलब बैकअप मोड में है। ठीक है, देखिए यहाँ पे ऑन ऑफ मैं कर रहा हूँ, सही है। आउटपुट भी सही दे रहा है, ये आउटपुट वाला वायर लगा हुआ है, ये सही है इसके आउटपुट। ठीक है, और जैसे ही इसमें इनपुट देते हैं तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम करता है। देखिए ये मेन लाइन की चटकनी है, मैंने ऑन की इसको। ठीक है, अभी देखना इसमें ये इस तरह से दोनों लाइट ऐसे करने लगती हैं, जबकि इसमें फ्यूज़ ठीक है। ऐसी प्रॉब्लम दोस्तों एराइज वाला हो या फिर आपका ज़्यादातर लूमिनस का हो। लूमिनस में तो खैर आपकी स्मार्ट चार्जिंग की ब्लिंकिंग करने लगती है। तो दोस्तों ऐसी प्रॉब्लम आपकी फ्यूज़ की वजह से होती है। ठीक है, तो इसमें लेकिन फ्यूज़ ठीक है, कस्टमर ने इतना तो चेक कर लेते हैं। जो मैं वहाँ पे से लाया था उतार के, फ्यूज़ मैंने भी चेक कर लिया था। ठीक है, तो इसमें फ्यूज़ ठीक है। ये फिर भी इसमें ऐसी प्रॉब्लम दोस्तों क्यों आ रही है देखेंगे। देखिए दोस्तों, ठीक है, ये है प्रॉब्लम। आपने प्रॉब्लम देख लिया। मैं फ्यूज़ पहले आपको भी चेक करा दूँ भाई, मैंने बेशक चेक कर लिया हो, कस्टमर ने बेशक चेक कर लिया हो, मेरा फ़र्ज़ बनता है कि आपको भी चेक कराऊँ मैं। क्योंकि एक एक चीज़ आपको दिखाई जाए तभी आपको पता लगेगा कि इसमें फ़ॉल्ट क्या है। अब देखिए तो फॉल्ट, इसे मैं फ्यूज़ को निकाल लेता हूँ। इसे हाथ से आपको नहीं निकालना क्योंकि इसमें दोस्तों करंट भी हो सकता है। ठीक है, आपके सामने मैंने फ्यूज़ को निकाल लिया और फ्यूज़ को आपको कंटिन्यूटी मोड पे मल्टीमीटर चेक कर लेना है। तो मैं इसे चेक कर लेता हूँ यहाँ पे। तो कैमरे को सेट करता हूँ मैं, अभी आपको दिखाता हूँ। पहले दोस्तों वीडियो बिल्कुल एकदम लाइव है, कंटिन्यूटी मोड पे लगाया और इसे दोनों प्रोब रखी, कोई से दूसरे पे देखिए रीडिंग आ रही है, एक दो में आ रही है, यानी कि शॉर्टिंग आ रही है, यानी कि सही है। तो इसे फ्यूज़ को दोबारा वापस ऐसे ही लगाएंगे और इसे ऐसे ही लगा देंगे। ठीक है, इन्वर्टर में कोई भी हो दोस्तों, इन्वर्टर का पहला स्टेप यही होता है, सबसे पहले उसके फ्यूज़ चेक करने होते हैं। अगर कोई समस्या आती है उसमें सबसे पहले फ्यूज़ चेक करना होता है। फ्यूज़ की रेटिंग वही लगानी जो उसमें निकली है। आपको ये नहीं है कि तार वार बांध के लगा दिया, उसमें कोई रेटिंग फिक्स नहीं रहती, वो गलत है। अगर आप एक सही मैकेनिक है तो तार अंदर के अंदर लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैम देते ही ऐसे कर रहा है। ठीक है दोस्तों, आपने फॉल्ट देख लिया। मैं कैमरे को सेट करता हूँ, इसका फॉल्ट निकालते हैं, इसको ठीक करते हैं। दोस्तों हमारे चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दो यार, बहुत मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं। दोस्तों आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है, प्लीज़ एक वीडियो को लाइक तो बनता है, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ही मेहनत करके वीडियो बनाते हैं। हमें किसी से इतना वो नहीं है, बस हमें अपने जो सब्सक्राइबर हैं और हमारे आने वाले जो सब्सक्राइबर हैं, हम यही चाहते हैं दोस्तों हर कोई बंदा अपने घर पे ही बैठ के काम कर सके दोस्तों, ये दो पैसे यार कमा सके, अपना घर का गुजारा भी चला सके। बहुत से दोस्तों मैकेनिक अपने घर के लिए काम कर रहे हैं, तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब तो बनता है दोस्तों। मैं इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों, आपका भलाई है इसमें, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं तो अपना बैठ के कमा रहा हूँ, अपना कर रहा हूँ, पर मैं चाहता हूँ दोस्तों हर बंदा यार जो सीखने के इच्छुक है वो घर पे काम सीखे बहुत बढ़िया तरीके से, क्योंकि दोस्तों हम स्टेप बाय स्टेप समझाते हैं दोस्तों। ठीक है, अब हमने यहाँ पे खोल लिया। ठीक है, अब हमें इसकी इनपुट लाइन चेक करनी है भाई। जो इनपुट लाइन कौन सी है, जो फ्यूज से आ रही है होते हुए। ठीक, अब फ्यूज से जो होते हुए आ रही है वो यहाँ पे है, देखिए बीच, देखिए फ्यूज के बीच वाले पे तो मेन जो लीड है उसका रेड वाला लग रहा है। ठीक है, ये जो देख रहे हो ये रेड वाला लग रहा है, और फिर जो ये यहाँ पे ऑरेंज वाला है ये फ्यूज से होके जा रहा है। देखिए रेड वाला लग रहा है फ्यूज के बीच में। ठीक है, उससे सफ़ेद वाला जा रहा है वो सेंस कराने के लिए कि फ्यूज़ उड़ा है नहीं उड़ा है। और जो ऑरेंज जा रहा है वो ऑरेंज जाके मेन फ्यूज़ से आके देखिए बोर्ड पे लग रहा है। ठीक है, अब ये जो हमारा बोर्ड पे लग रहा है हमें यहाँ तक वोल्टेज चेक करनी है। ठीक है, हम ये करनी है कि फ्यूज़ का सर्किट जो काम कर रहा है या नहीं। तो उसके लिए कैसे करेंगे,
अपना मल्टीमीटर लेना है। मल्टीमीटर को देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ। मल्टीमीटर को 750 वोल्ट एसी पे लगा लेना है, यानी कि 200 से ऊपर ऊपर लगाना है। आपके मीटर में कुछ भी हो सकता है। ये लगा लिया। अब एक प्रोब इसकी यहाँ पे आपको न्यूट्रल पे रखनी है, जो ब्लैक वाला है मेन लीड का, यानी कि उल्टे हाथ की तरफ जो पड़ता है आपका सॉकेट में, वहाँ पे। ठीक है, मैं लाइन को ऑन करता हूँ, आपके सामने लाइन ऑन की। ठीक है, न्यूट्रल वाले पर रख लिया और ये फेस यहाँ पे हमारा आएगा, मतलब जो इसमें देखिए लाइन देखिए 229, देखिए 29-30 वोल्टेज आ रही है यहाँ पे, यानी कि वही, यानी कि लाइन आ रही है। ठीक है, तो इसके वायर तक ऊपर तक हमारी लाइन है कंप्लीट। अब हमें ट्रैक क्या करना है भाई, हमने देखिए यहाँ पे लाइन आ रही है, फिर भी ऐसी प्रॉब्लम कर रही है, यानी कि जो इसकी फ्यूज से होके जो लाइन आ रही है 220 वोल्ट, वो हमारी आ रही है ऊपर बोर्ड तक, पर लेकिन हमें बोर्ड में सेंस नहीं करा पा रहा। उसका रीज़न क्या है वो खोल के देखेंगे अभी बोर्ड को। ऐसा भी हो सकता है दोस्तों हमारे इसमें ट्रैक लगे होते हैं, SAR भी होते हैं, रिले भी होती है। रिले के बाद एक हमारा SM ट्रांसफार्मर भी होता है चेंज ओवर के लिए। इसमें ऑक्टो कपलर भी लगे होते हैं, रेजिस्टेंस भी लगी होती है। तो उनमें से कुछ भी फॉल्ट हो सकता है, उसकी वजह से भी प्रॉब्लम हमारी आ सकती है। तो पहले स्टेप बाय स्टेप हम चेक करेंगे, वोल्टेज चेक करेंगे कि वोल्टेज प्रेजेंट है रिले तक या नहीं है, या कोई जंपर तो नहीं जला हुआ है। तो ये चीज़ फाइंड करने के बाद तब ट्रैक करेंगे 1 बाय 1। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है, रिले का जो पॉइंट है मेन का, वहाँ पे हमें वोल्टेज चेक करनी होती है। ठीक है, तो इसमें तीसरे नंबर की जो पिन है परली तरफ से, पीछे आगे की तरफ से जो पर है वहाँ पे दे रखे हैं, 3 नंबर की जो पिन है वो मेन इनपुट है। जैसे यहाँ पे देखिए 2, 1 2 3 4 इस तरह से, 1 2 3 4 इस तरह से। तो 2 तो वहाँ पे शुरू के दोस्तों आउटपुट है, और उससे अगला तीसरे नंबर का हमारा इनपुट है। फिर अगला आपका सेंस कराने के लिए है मेन को। तो अब हम दोस्तों आपको इसको लाइन ऑन करते हैं। इसमें देखिए ये DC ऑन किया और ये इसका मेन AC ऑन किया। ठीक है, यहाँ पे लाइन आ गई और कैमरे को सेट करते हैं, कैमरे को रखते हैं। ठीक है, आपके सामने बिल्कुल। और ये एक न्यूट्रल पे रखता हूँ, और एक इसकी जो फेज़ है, मतलब जो इसमें हमारा बोर्ड में आया है मेन वाली पिन, ये वाली तीसरी। पहले अभी चौथी पे चेक करता हूँ, देखिए अब तीसरी पे चेक कर रहा हूँ। तो देखिए तीसरी पर में वोल्टेज नहीं मिल रही, और चौथी जो सेंस कराने के लिए जो डायरेक्ट आ रही है मेन लाइन से, देखिए उस पर आ रही है। ठीक है, यानी कि जो हमारी सेंस कराने की है कि हाँ भाई इसमें लाइन आई है पर फ्यूज से होकर नहीं आ रही। देखिए जो फ्यूज से होकर लाइन आ रही है दूसरी पिन पे, इस पर उस पर नहीं आ रही है। आप HD में करके देखिए इस वीडियो को, बहुत अच्छे से समझ में आएगा, दिखेगा। देखिए पिन नंबर 3 जो है उस पर वोल्टेज नहीं मिल रही, लेकिन हमें ऊपर की तरफ मिल रही थी। तो इसका मतलब दोस्तों क्या हुआ, साफ साफ हमारी जो ऊपर की तरफ जैक लगी हुई है उसमें कोई ना कोई फॉल्ट है। ठीक है, जो दोस्तों हमारे इसमें आप सफ़ेद वायर देख रहे हो, जो मेन जिग्स आ रहे हैं, ये दोस्तों एक तरह से सेंस कराने के लिए है कि भाई हमारे इन्वर्टर में लाइट आ गई है और हमारी फ्यूज़ से आगे होते हुए नहीं जा रही। इन्वर्टर का कहना तो यही रहेगा कि जब तक फ्यूज़ से होके नहीं जा रही। क्यों? क्योंकि जब तक भाई आपकी मेन लाइन फ्यूज़ से होके बोर्ड तक नहीं आएगी, जब तक तो इन्वर्टर यही कहेगा कि आगे की तरफ भाई हमारी नहीं आ रही। अब वो चाहे वायर का फॉल्ट हो बीच में, चाहे वो पिन का फॉल्ट हो, चाहे फ्यूज़ गलने की वजह से फॉल्ट हो, लेकिन फ्यूज़ भी ठीक है और वहाँ से जो वायर होता हुआ आ रहा है वो भी ठीक है, और हमारी जो वायर होते हुआ आ रही है वो भी ठीक है। अब हमारा फॉल्ट जो हमें यहाँ पे दिख रहा है दोस्तों, ये जो हमने इसमें से पिन निकाली है, ये स्पार्किंग होकर यहाँ से भस्ट हो चुकी है। तो हम अब क्या करेंगे, क्या इस पर यहीं के यहीं सोल्डिंग करेंगे। ठीक है, सोल्डिंग करने के बाद इसको हम डायरेक्ट लगा देंगे। इसको पहले अच्छे से साफ़ कर लेता हूँ मैं। मतलब भाई जहाँ पे इसकी पिन नंबर 3 जो लगी हुई थी, इनपुट जो मिल रही थी इसे मेन लाइन, इसको हम सोल्डिंग करेंगे और इसे डायरेक्ट कर देंगे। क्या होता है दोस्तों, बाजी बाजी कस्टमर क्या होता है, इन्वर्टर की लाइन पे ओवरलोड लगा देता है, और उसमें फ्यूज़ ना उड़ने की वजह से वहाँ हमारी जो यहाँ पे पिन होती है उसके बीच में जो हमारी लाइन दी गई होती है वो स्पार्क होकर बस्ट हो जाती है, यानी कि जो एक तरह से अटैच होती है, टच होती है। क्योंकि इसमें दोस्तों कोई ऐसा फिक्स जॉइंट तो होता नहीं, जाके बस टच हो जाती है, उससे वो लगी रहती है स्प्रिंग की तरह। तो हमने क्या किया, यहाँ पे पिन नंबर 3 पे डायरेक्ट सोल्डिंग कर देंगे अच्छे से,
सीधी करेंगे बिल्कुल एकदम सफाई के साथ में बढ़िया तरीके से, ठीक है। और इसको सोल्डिंग करके पिन को अच्छे से लगा देंगे, और जो इसकी बाकी जो इसमें लगी हुई थी इसे अटैच इसे काट देंगे फालतू को। हो सके तो इनको दोनों को भी डायरेक्ट कर दो, पर इन्हें करने की जरूरत नहीं, क्योंकि दोस्तों जो आउटपुट है इसकी वो 2 पिन से एक साथ अटैच है। आउटपुट 2 पिन से एक साथ अटैच है, इसका तो फूकने का कोई मतलब है नहीं, क्योंकि इसमें डबल जा रहा है, ठीक है। इतना कर दिया हमने, तो अब ज़रा हम इसे लगा के चेक करेंगे। अब मैं आपको नीचे वोल्टेज चेक कराऊंगा इसके। अगर दोस्तों इससे भी नहीं होता तो रिले चेक करिए। रिले चेक करने के बाद यहाँ पे जो हीट सिंक पे आप जो ट्राइक देख रहे हैं उनको चेक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे छोटा सा एसएम ट्रांसफार्मर लगा है उसको चेक करना है, और फिर आपको छोटे छोटे यहाँ पे रेजिस्टेंस चेक करने हैं, और ऑक्टो कपलर है उसे भी चेक करना है। तो पहले यहाँ पे डीसी ऑन किया, मेन लाइन ऑन की, अभी यहाँ पे इन्वर्टर मोड में है, और मेन लाइन ऑन करेंगे। अभी मैंने ऑफ ही है, अब ऑन करेंगे। देखिए मेन लाइन ऑन की दोस्तों, देखिए यहाँ पे चार्जिंग करने लगा है, और एम्पेयर भी वहाँ पे उठा रहा है। ज़्यादा एम्पेयर इसलिए नहीं उठा रहा है, बैटरी चार्ज है। देखिए 4.8 एम्पेयर उठा रहा है। मेन लाइन बंद करते हैं, ऑन करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको दिख रहा होगा, पास से दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे चार्जिंग चल रही है, देखिए बढ़िया तरीके से। ये होल्ड हुआ है, पहले जो होल्ड नहीं था। सिर्फ इस वायर की वजह से दोस्तों हमारा ऊपर ऊपर स्पार्क हो गया था, और नीचे हमारी वोल्टेज नहीं जा रही थी। इस वजह से हमारा ये फॉल्ट आ रहा था। ज़्यादातर इन्वर्टरों में दोस्तों जो लूमिनस के होते हैं, राइज के होते हैं, या हमारे काफ़ी ज़्यादा मॉडल हैं, माइक्रोटेक वगैरह भी हैं, ऐसा होता है जब हमारे ओवरलोड ज़्यादा लगा देते हैं, और वैसा ओवरलोड होता है कि वो फ्यूज़ पे भी एक तरह अटैक नहीं करा पाता, और फ्यूज़ को ज़्यादा हैवी एम्पेयर का लगा दिया जाता है, तो हमारी जिक जो होती है इनपुट वाली या आउटपुट वाली, वो स्पार्किंग करने के कारण ये हमारी समस्या बन जाती है। और जब स्पार्किंग होगी तो हमारी जिक हमारे गल के मतलब स्पार्क हो गए, भस्ट हो गए, जल जाएगी। तो अभी मैं आपको वहीं पे वोल्टेज चेक कराता हूँ। एक प्रोब न्यूट्रल पे लगता हूँ, जो हमारी इसकी तीसरी नंबर की पिन हमारी लाइव आ रही है, फेज जो आ रहा है उस पर दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों वोल्टेज आ रही है, इस पर भी आ रही है, इस पर भी आ रही है, और जो आउटपुट की है अभी हम उस पर भी दिखाते हैं, और देखिए उस आउटपुट पे भी आ रही है। तो अब हमारे तीनों पे वोल्टेज प्रेजेंट है, हमारा इन्वर्टर ओके बढ़िया तरीके चल चुका है। तो आई होप मेरे भाइयों आपको दोस्तों वीडियो अच्छी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तो बनता है दोस्तों। हमारे चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लो। आज के इतने ही, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।